ये 1000 सीसी इसका इंजन है और 300 इसकी स्पीड है। हाँ जी, यामाहा R1। मैंने इसकी टॉप स्पीड 280 290 तक गया हूँ, लेकिन 280 290 पे जाके से कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल होता है। मतलब हर बाइकर या राइडर कंट्रोल नहीं कर सकता, जो सुपर बाइक्स चलाते हैं वो इसको कंट्रोल कर सकते हैं। इसका मतलब है कि हम जो नॉर्मली बाइक चलाते हैं इसमें और उसमें ज़मीन आसमान का फर्क है। हाँ जी, बिल्कुल बाइक चलाते हैं वो ये नहीं चलाता है। बिल्कुल ऐसा ही है।